कर रहे हैं, उसमें भी आज मैं आसाम के लिए 200 करोड़ रुपए देने की घोषणा करता हूँ इन आरओबी आरयूबी और ब्रिजेस का स्टेट हाईवे के रोड पर के मंत्रालय में दे रहा हूँ, डिक्लेयर कर रहा हूँ। इसका भी डिटेल मुख्यमंत्री जी हमें भेज दे, मैं उसको क्लियर कर दूँगा। एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि आसाम नॉर्थ ईस्ट में बहुत पोटेंशियल है, विदेश में जाने के बजाय टूरिज्म यहाँ अच्छा डेवलप हो सकता है, और टूरिज्म ऐसा फील्ड है जहाँ 49% कैपिटल इन्वेस्टमेंट एम्प्लॉयमेंट पोटेंशियल पे खर्चा होती है। तो मुझे लगता है कि सभी जगह रोड के कारण बहुत अच्छा डेवलपमेंट हो रहा है। एक मेरा रुचि का विषय, मैं बांबू में काम करता हूँ, तो जो भी डोपा बनेगा तो मैं सीएम साहब को अनुरोध करूँगा पूरे नॉर्थ ईस्ट में ये अगरबत्ती की काड़ियाँ बनाने की एक छोटी छोटी फैक्ट्री खुल जाएगी, और ये काड़ी पानी से डायरेक्ट हल्दिया से पूरे वर्ल्ड देश में जाएगी। तो अगरबत्ती की काड़ियाँ इम्पोर्ट नहीं होगी हमारे देश में, अभी उसको बैन किया है। इससे आसाम में बहुत बड़ा रोजगार मिलेगा। मुझे बहुत खुशी है, जब मैं एमएसएमई मंत्री था तो आसाम में बांबू से चम्मच बनाने का काम हुआ। फिर मैंने इंडिगो को बुलाया था, एयरलाइंस को कहा था कि आप ये चम्मच, ये भी चाइना से इम्पोर्ट हो रहे थे, तो मैंने मजाक में कहा कि हिंदुस्तान में क्या चमचों की भी कमी है। तो अभी मुझे खुशी है कि आसाम में बने हुए चम्मच पूरे एयरलाइंस में आप बांबू के यूज़ हो रहे हैं, और इसलिए बांबू से ये जो नुमालीगढ़ में जो बायो इथेनॉल तैयार होता है, तो वहाँ के जो एमडी है वो हमारे नागपुर में एमईसीएल में थे, मुझे मिलने के लिए आए, तो मैंने उनसे अनुरोध किया कि बांबू से बना हुआ इथेनॉल पेट्रोल में ऐड करके जो बांग्लादेश में पाइपलाइन से जा रहा है उसमें 20% ऐड कर दो, तो बांग्लादेश का फ्यूल का रेट भी बचेगा, उनके भी पैसे कम होंगे, पोल्यूशन भी कम होगा, और आसाम के बांबू को लाने का, ट्रांसपोर्ट करने का एक नई इंडस्ट्री, इसका विकास आसाम में होगा। तीनटा प्रोजेक्टर कारण बहुत दिनों पर तखेतर लगत जोगाजोग करि आसिलु बा तखेतक आमी रिक्वेस्ट करिसिलु। एतिया तखेते गुवाहाटी जितु रिंग रोड हेतु तखेते अनुमोदन जनाइसे। আমার বর্তমান বনি থকা যেটো ছয় লেনের হাইওয়ে সেইটোরপরা ই আরম্ভ হব, আর ই বাইহাটা চারিআলি দরং কুরুয়া নারেঙ্গি সোনাপুর হয়ে সি আকো গুয়াহাটির ন্যাশনাল হাইওয়ে ই সম্মিলিত হব। ইয়ার ফলত নারেঙ্গি কুরুয়াটো আমি এক্সট্রা দলং এখন পাম, আর তাকে করিব যাওঁতে গুয়াহাটিত এতিয়া ব্রহ্মপুত্রর উপর দলং চারিখন হবগৈ, কোয়ালকুচি, পলাশবাড়ি, শরাইঘাট, গুয়াহাটি, উত্তর গুয়াহাটি, নারেঙ্গি, কুরুয়া। দ্বিতীয়তে বহুদিনের পর আমি আর একটা প্রজেক্টত লাগি আছিলোঁ যে এলিভেটেড করিডর কাজিরঙ্গার উপর। এই প্রজেক্টটো আমার মাননীয় গাডকারী ডাঙরিয়া ইতিমধ্যে অনুমোদন দিছে, আর তার ফলত এই প্রজেক্টটো আমি আশা করছো যে লোকসভা ইলেকশনের আগে আগে রিং রোড আর কাজিরঙ্গার ইলেভেটেড করিডর দুইটারে আমি আধারশিলা আর কাম আরম্ভ করব পাৰিম। দুটা আরো ইম্পর্টেন্ট প্রজেক্টর উপর কনসালটেন্সি বা পিএমসির কাম আরম্ভ হয়েছে। এটা হয়েছে নুমলীগড় আর গোলাঘাটর মাজত ব্রহ্মপুত্রর মাজেদি টানেল, এটা মিনিষ্ট্রি অফ ডিফেন্স আর আমার মিনিষ্ট্রি অফ সার্ফেস ট্রান্সপোর্ট তেওঁলোক দুইটাই এইটো সিদ্ধান্ত লৈছে যে ব্রহ্মপুত্রর মাজেদি টানেল হব, আর এইটো আমার ডিফেন্সর ফালৰ পৰা খুব ইম্পর্টেন্ট। তারও পিএমসি অর্থাৎ প্রজেক্ট কনসেপশনের কাম ইতিমধ্যে গাডকারী ডাঙরিয়ায় টেন্ডার করেছে, টেন্ডার প্রসেসও আরম্ভ হয়েছে। হ্যাঁ, তো ও ভি কাম এতিয়া আমার নারেঙ্গি নুমলীগড় পৰা গোলাঘাটলৈকে ব্রহ্মপুত্রর মাজেদি টানেলর কাম, তারও প্রজেক্টর কাম আরম্ভ হব। দ্বিতীয়তে মঙ্গলদৈরপরা তেজপুরলৈ আমি ফোর লেনিং করার বাবে মিনিষ্ট্রির ফালৰপৰা আৰু এটা কনসালটেন্সি আরম্ভ হৈছে। গতি চারিটা প্রজেক্ট খুব ইম্পর্টেন্ট প্রজেক্ট, গুয়াহাটি রিং রোড, কাজিরঙ্গার এলিভেটেড করিডর, মঙ্গলদৈ তেজপুর আমার ফোর লেনিং, আর নুমলীগড় গোলাঘাটর মাজত ব্রহ্মপুত্রর তলেদি টানেল। মই ভাবো যে এই চারিটা ইনফ্রাস্ট্রাকচার প্রজেক্ট হয়ে যাওয়ার লগে লগে আমি এখন নতুন অসম দেখা পাম।
তার উপরেও আজি গাটকাৰী ডাঙৰীয়াই বহুকেইটা প্ৰজেক্টৰ শুভ উদ্বোধন কৰিব আধাৰশিলা কৰিব আৰু অনগোয়িং বহুত কাম চলি আছে যাৰ আমি সমীক্ষা ললোঁ মই গাটকাৰী ডাঙৰীয়াক অসমবাসী ৰাইজৰ হৈ ধন্যবাদ জনাইছোঁ মে মাননীয় মন্ত্ৰী গাটকাৰী জীকো বহুত বহুত অভিনন্দন কৰতা হওঁ আসামবাসীও কা ওৰ সে সাথ মে হামাৰে সাথ বি কে সিং জি হে হামাৰে মন্ত্ৰালয় কা ৰাজ্যিক মন্ত্ৰী ষ্টেট মিনিষ্টাৰ অৰ উনকা ভি আসাম মে বহুত হি উনকা ইণ্টাৰেষ্ট হোতা হে হামেশা ইণ্টাৰেষ্ট লেতে হে মে সি বি কে সিং জি কো ভি বহুত বহুত ধন্যবাদ কৰতা হওঁ কোনটো গপুৰ নুমলীগড় এতিয়া প্ৰজেক্ট ডি পি আৰ বনোৱাৰ কাম আৰম্ভ হৈছে গতিকে ডিটেইল গোটেই কথাখিনি আমি উইদিন নমাহ পাম কিন্তু পানী তলেদি হ'ব তালে ইয়ে ট্ৰেইন জো হে 12000 কৰোৰ ৰূপে কা এষ্টিমেট হে 12000 কৰোৰ 12000 কৰোৰ আৰু বি ৱৰ্ল্ড কি মানে কা কি ইসকে ওপৰ ইন্টাৰনেশ্যনেল কনসালটেন্ট জো হে ও কৰে তো উসমে ৱৰ্ল্ড সে নিবিদা বুলাই গৈ থি আৰু উসমে ইয়ে কেন লুই বৰ্জন ये जो अमेरिकन कंपनी है उनको ये काम दिया है ये प्यार बना एनएचआई डीसी अंडर इमेज टनल बोलते हैं उसको ना इट इज ओनली रोड ये इमेज टनल है ब्रह्मपुत्रा के नीचे से जाकर जाएगी आप कभी रोस्टर डैम गए जाएंगे तो वहाँ से बेल्जियम जाने के लिए नदी के अंदर में ऐसी टनल बनाई है उसी टाइप से बनाई है कब तक हम लोग वेट कर सकते हैं पहले साल तो वो है दूसरे साल मेरा ये है रीगल की टोल गेट्स और तीसरे साल ऐसे कुछ कुछ बोलते हैं असम में अभी तक आगे नहीं बढ़े जैसे कि आप असम में बड़ा दिल्ली में भी है और दिल्ली में भोपाल में नहीं अभी लगभग 90% प्रोजेक्ट आगे बढ़ गए सब प्रॉब्लम सॉल्व हो गए ये नुमालीगढ़ टू डिब्रूगढ़ कॉरिडोर जो है ये टोटल 200 किलोमीटर है इसमें लेंथ जो हमने प्रोजेक्ट की इसमें 65.5 किलोमीटर हमने कंप्लीट की है उसमें भी क्वालिटी के बारे में अनेक सवाल आए कॉन्ट्रैक्टर बदले आप कह रहे हो उसमें लोगों को तकलीफ हो रही है मैं स्वीकार करता हूँ इसमें 134.5 किलोमीटर प्रोजेक्ट प्रोग्रेस में है चार सिविल वर्क पैकेजेस हैं और इसके लिए ट्रैफिक इज प्लेइंग अ फोर लेन कॉन्फ़िगरेशन इन ए लेंथ ऑफ 60 किलोमीटर इन द बैलेंस लेट ऑल आउट एफर्ट्स आर बीइंग मेड टू इंश्योर दैट द ट्रैफिक मूव स्मूथली इसमें काफ़ी हेवी ट्रैफिक है और इसके साथ एक है कि ये कुछ रोड का एरिया NHIDCL के पास है कुछ NHAI के पास है तो अभी तो जिनके पास जितना काम है वो पैकेज पूरा करके रोड को राइडेबल क्वालिटी में अच्छा करेंगे और एक बार ये कंप्लीट होने के बाद फिर उसके बाद इस रोड को क्योंकि ये लाइफ लाइन है आसाम की ये पूरा NHAI को देकर इसको पूरा कंक्रीट रोड बनाकर एक्सप्रेस हाईवे स्टैंडर्ड का रोड बनाने का DPRM तैयार करेंगे और मुझे भी पता है कि इसके कारण काफ़ी प्रॉब्लम आ रही है एडिशनली एन अमाउंट ऑफ 44 करोड़ हैज़ बीन स्पेंट फॉर मेंटेनेंस एक्टिविटीज़ और इसका 2024 तक ये सब प्रोजेक्ट पूरे हो जाएंगे इसकी तकलीफ है पहले से ये एजेंसियाँ बदली लैंड एक्विजिशन नहीं हुआ काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस आए तो ये प्रॉब्लम जुनैने पर यह लाइफ लाइन है एक बार ये पूरा करके फिर इसका कंप्लीट नया DPR बनाकर कंक्रीट रोड बनाकर इसको हम अच्छे स्थिति में बनाएंगे